दोस्तों मैं आ चुका हूँ एक नई वीडियो के साथ। और आज मैं आपके लिए लाया हूँ किंडर जॉय का 10 टॉय पार्ट 6 और पार्ट 7 भी बहुत जल्दी आएगा। तो इस वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो जल्दी से जल्दी मैं इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। आपका कीमती टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं वीडियो को जल्दी से जल्दी ख़त्म करूँगा। जो हमारे पास पहला आइटम भी निकल का था, ये हम इसे ऐसे घुमा सकते हैं। और वीडियो को तो पूरा देखना, मुझे पता है लोग मेरे वीडियो को एंड तक नहीं देखते। मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए। तो मेरे कमेंट पे कुछ प्रॉब्लम चल रही है और ये तो बार बार आ जाते हैं। मेरे पिछले वीडियो में भी आया था, इस वीडियो में भी आया है। तो इस तरह को मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि मुझे ये अच्छा नहीं लगता दिखाना, इसलिए मैं नहीं दिखाऊंगा। पिछले वीडियो में भी ये तो आया है, इस वीडियो में भी आया है। तो अलग से एक वीडियो बनाना पड़ेगा मुझे तो दिखाने के लिए। तो पहला जो आइटम दिखाया हूँ और दूसरा ये ब्लैक बैग। आप इसे ऐसे शोपीस के लिए सजा के रख सकते हैं और कुछ नहीं है इस पे खासियत, और कुछ खासियत इस पे नहीं है। और जो दूसरा तो आइटम हमारे पास निकल के आता है वो है ये। आप इसे ऐसे मार सकते सो। तो कैमरे के सामने मैं मार नहीं पा रहा, इसे मारेंगे तो ऐसे घूम के जाएगा ये। तो इसको रखूँगा मैं साइड। और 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 जो नेक्स्ट आइटम हमारे पास आता है वो है ये फिश। ये फिश है हमारे पास नेक्स्ट आइटम। और मेरे चैनल को तो जल्दी से जल्दी 1 लाख सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, कर दीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब। मेरे चैनल पे कोई सब्सक्राइब नहीं आता और मेरे वीडियो को एंड तक भी ज़्यादा लोग नहीं देखते हैं। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एंड तक देखिए। और कुछ सवाल है तो मुझसे पूछने का तो मुझे पूछ सकते हैं। तो मैं नेक्स्ट वीडियो पे फेस रिव्यू करूँगा, तो उस पर आपको मैं बोलूँगा। तो टॉय कहाँ गया? ये है टॉय। तो ये जो टॉय हमारे पास आता है ये भी आप शोपीस के लिए सजा सकते हैं। और इसका नाम जो है वीडियोस पे रहता है, इसका नाम है गुरु। तो मुझे इसका नाम पता है। तो आप इसका कॉलेजर लुक देखिए, बहुत ही मज़ेदार है ये। तो इसको मैं रखूँगा यहाँ पे। और जो दोस्तों तो हमारे पास आता है निकल के, और ये हम इसे खेल सकते, सब पेंटिंग कर सकते तो है ये। और जो ये आइटम हमारे पास आता है ये फिश। हम इसे उंगली पे ऐसे पहन सकते हैं। और जो यहाँ पे टॉयस रखा हुआ है ये पिछले वीडियो का टॉयस। अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लीजिए। और किंडर टॉय रिव्यू को भी सब्सक्राइब करना, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा और मेरे चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे दे दूँगा। वहाँ पे आप घूम घूम के मेरे अच्छे अच्छे टॉयस देख सकते हैं। तो जो हमारे पास टॉय आता है वो है पंच। दूसरा टॉय आता है ये पंच, बहुत ही मज़ेदार वाला है ये। तो रखूँगा इसे साइड में। और मुझे जुकाम हुआ है मुझे, इसलिए मैं ठीक से बोल नहीं पा रहा हूँ। और ये जो है हमारा ये, मेरा मन बहुत ही ख़राब है क्योंकि मेरे कमेंट पे कुछ प्रॉब्लम चल रहा है। आई होप कि आपको पता चल गया, आप समझ रहे हैं कि मेरे कमेंट पे क्या प्रॉब्लम चल रहा है। तो मेरे वीडियो को यहाँ तक जो देखा है वो ये बात सुन सकते हैं। मैं बहुत ही छोटा वीडियो बनाता हूँ, चाहते आप मेरे वीडियो को पूरा देखें। और ये कार हम इसे चला सकते हैं। और आई होप कि आप मेरे वीडियो को पूरा देखें। मैं बहुत छोटा वीडियो बनाता हूँ इसलिए चाहते आप पूरा देखें। तो ये हमारा ये टॉय। तो मैं सोचता हूँ कि अभी एक और वीडियो बना दो, 3 वीडियो करूँ मैं। तो देखते हैं क्या किया जा सकता है। तो